ये ऊंट खड़े हैं जी बढ़िया वाले। अरे यार भाई फिर सेल्फी स्टार जी मैंने देख रहे हो अजमेर का दर्शन देख लो खुले दर्शन करो भाई अजमेर शहर के। देख टावर भी लग रहे हैं इतने ऊपर। ला जीवन भाई तो कर दर्शन देख भाई जीवन आ गया। कैमरा कौन कैमरा देख तो अजमेर शहर देख के दिखे लफाफे है नहीं जिन्होंने समुद्र में डिस्पोजल फेंक रखे हैं। बिल्डिंग देख लो वो किश्ती है नवदीप बीच में ये जो चिट्टी चिट्टी दिख रही है और देखो ये घोड़ा चरण लग रहा है एक आदमी वो देख जूम कर दिया घोड़ा पे चरण लग रहा है वो और ये कच्चे हैं मकान लग रहे हैं। हाँ यू लग रहा बनाने वीडियो वाह जी वाह जय हो जीवन एक नंबर की वीडियो है भाई ऑन एंडी मिल गया अपन सोता क्या कर रहे हो कुछ भी करता अपने तो देख लो जी करो दर्शन ही बापा ऊपर चढ़ने की तैयारी करांगे ऊपर है पूरी लाइटिंग ठीक है फिर ओके भाई की करा दे ये जी रानी तालाब बहुत पुराना है देखो ये बहुत पुराना ये हमारे जीवन स्टार चले गए ये बनागा भाई टीपू सुल्तान ये 60 रुपये में वीडियो बनाया मैं ये ऊंट ये टावर तारागढ़ के दर्शन करके नीचे की होगी तलवार ले जा भाई देख टीपू सुल्तान वाली क्यों बात जाएगी पूरी ये देखो जी खड़े हैं आगे ये उतरने का वो क्या है नवदीप देखो जी अब चलने की तैयारी है नीचे उतरने लग रहे हैं स्पेशल पड़े कोई दिक्कत नहीं सापा को लेंदे भाई और हाँ ये बकरी खड़ी है ये चश्मा लगाओ ना सर क्या नाम आपका चल भाई जा रहे हैं जी ऊपर ही जा रहे हैं आज भाई हाँ हाँ ब्लॉगर है ये देखो ऊपर भी जाना पड़ा है के जीवन यहाँ से दृश्य देखो कितना अच्छा रहा है भैया यहाँ से देखो देख अन्ना सागर है यो और ये देख पूरा अजमेर दिख रहा है भाई यहाँ से और ये तो ऊपर किला है ये तो वो लाइन है ये किला है जी किसका किला है ये नहीं बेरा किसका किला है लेकिन किला है पर रानी रूडी ना भी कर दी हाँ कितना फिर भी जीवन किला खरीद यार आने वाले टाइम में हमारा किला तो बीमार है बस अरे वहाँ पे खड़े अपना है हाँ बिल्कुल बिल्कुल जैज बात है आज भाई चलो शहर देख लिया भाई अच्छा किराया दुकान लेने की बात कर रहे हैं जी यहाँ पूरा रहेंगे नवदीप है तेरा तो घर बाहर है इधर अंडा इसका क्या करवा होगा फिर ले इसका उतरने के लिए रास्ता आसान है फिर भी हाथ हमारी जान है चलो बोला है एक कोचिंग कनेक्शन कर लेने तो दूसरा काम में टांग अड़ानी है ना सारा होता मिल जाएगा ये देख लगा कुछ करके मानने की देख कितनी बार देखा लग रही है अरे अभी टेडी टेडी अंखा गंडे गंडे आपने तो गंडे देखे नहीं होंगे पोरी
गंडा की पोरी। लो जी पैड़ी पैड़ी उतरना पड़ेगा, बहुत टेढ़ी है भाई। देखो दिखा अजमेर, पछा खड़ा रह गया। आजा आजा भिंडी वाले, मैं खुद की बात सुनी है। ये जी एक ऐसी जगह है जहाँ पे घोड़ों की आवाज सुनाई दे भाई। ऐसी मान्यता है इस जगह की, घोड़ा की पैरों की आवाज सुनाई दे भाई, छन छन। देखेंगे जी आप बात कितने की सच्चाई है। और ये बताओगे नवदीप ने, क्योंकि एक्सपीरियंस है। कौन देखा ये मानता कितना ही पावा कदे देख जीवन रुमाल लगा ले ऊपर। भाई ने भी लगा कर दे क्या जीवन। गरम ले भाई भाई अपने घोड़े की आवाज सुन रहे हैं कान लगा के। कहते हैं कि यहाँ पे आवाज आती है घोड़े की पैरों की, घोड़े की पैरों की, टुक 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 टुक। देखो जी यहाँ से नीचे उतरते टाइम, तारागढ़ से नीचे उतरते टाइम अपने दिख गया 2.5 दिन का झोपड़ा, जो जीना के द्वारा बनाया गया था। भाई पत्थर लग रहे हैं निरा, अभी बहुत ऊंचा था तो आगे बहुत नीचा जाना है बे। ये देखो यहाँ से स्पष्ट दिख रहा है भाई, गाड़ी गुड्डी खड़ी है। चलो फिर जीवन हौसला है। तो ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह नहीं दिख रही भाई, कहाँ से दिखेगी वो भाई। देखो यहाँ छोटी छोटी दुकानें लगी रहती है, देखो ये दुकानें लगी हुई हैं रास्ते में, छोटी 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 हर जगह। ये यहाँ पे निरा पहाड़े पहाड़, यहाँ अपने 2 हो रहे हैं, फिर आगा गए। ये अपनी दुकान बंद है, पत्थर के आगे तो फिर आगे अपने इमाम साहब। चलो आगे फिर दुकान आ गई, ये सेखां वाले देख पहरावे। ठीक है चलो बच जाओ जमाए। चलो नीचे जाकर मिलते हैं जी अपना जीवन है खड़ा। हाँ यो क्या तो यो अलग चीज का भाई, पेड्डे हैं के चीज के हैं, बस कुछ नहीं के करवागा। चल चलो ला जी फिर लो जी, थोड़ी ही दूर से गरीब नवाज के दर्शन। आप यहाँ से दरगाह के दर्शन देख सकते हो, कर सकते हो। ये दरगाह का मेन गेट है, और ये दरगाह जो कि हम तारागढ़ से उतरते हुए टाइम की वीडियो है। यहाँ खड़े अपने वहाँ 2 पलूरे, ठीक है, ये शहर औरत भी नुआ दिखा है। ठीक है तो थोड़ी दूर रह गए, तो कितने टाइम दूर रह गया बस। ये उतर जाएंगे नीचे, फिर कुछ खावा पीवांगे, मौज मस्ती करांगे। उसके बाद तो देखो जी शाम का नजारा। ये मेन गेट पार आ गया जी, शाम का टाइम है, ये दुकानें फिर सज गई। हाँ लिफ्ट तो हो गया, तो इसमें एंट्री होगी। तो देख के दर्शन करने के लिए चल पड़े हैं अपने साथ खुले करा ले। चलो फिर बहुत रही आस्था रहेगा जी, बढ़िया लगा।